आज बच्चों का रोटी सब्जी खाने का मन नहीं था, तो उनके कहने पर आज मैंने ये हल्का फुल्का सा लंच तैयार किया। तो बहुत ही टेस्टी बनता है और एक ही बर्तन में मैं बनाऊंगी इसको। तो आप देखते जाइए कि मैंने कैसे बनाया है, जो खाने में बहुत ही स्वाद। आप इसको लंच डिनर किसी टाइम भी बना सकते हैं, जब रोटी सब्जी खाने का मन ना हो और बनाने का मन ना हो। तो चलो कैसे बनाया है मैंने इसको, चलो शुरू करते हैं। तो मैंने ये पौना कटोरी चावल और पौना कटोरी मैंने दाल ली है। ये अरहर की दाल है, तुअर दाल जिसको बोलते हैं। तो अब हम ले लेंगे एक बाउल, उसमें डालेंगे सबसे पहले चावल और साथ में ही इसके डाल देंगे दाल। आप सोच रहे होंगे कि मैं खिचड़ी बना रही हूँ। नहीं, मैं खिचड़ी नहीं बना रही हूँ इसको। आप देखते जाइए कि मैंने कैसे क्या बनाया है इसको। तो इन दोनों को अच्छी तरह से धो के 3-4 पानी से साफ कर लेंगे। तो धो के मैंने अच्छी तरह से थोड़ा पानी डाल के इसको 15 मिनट के लिए मैं इसको भीगने के लिए छोड़ दूँगी। तो इसको भीगने देते हैं, तब तक हम एक मसाला आपको दिखाते हैं कि हमने खड़े मसाले लिए हैं कुछ। तो मैंने 2 लाल मिर्च साबुत काली मिर्च, जीरा, सरसों दाना, करी पत्ता और 2 प्याज लिए हैं। प्याज को भी मैंने मोटा मोटा काट लिया है। आपके पास छोटे वाले प्याज हो ना, साउथ इंडियन प्याज जो मिलते हैं वो हो तो वो भी ले सकते हैं। तो अब मैंने गैस चला के कुकर रख दिया, उसमें 1 कड़छी मैंने डाला रिफाइंड और साथ में डालेंगे 2 चम्मच देसी घी। घी और तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब इसमें डाल देंगे जो खड़े मसाले थे ना हमारे, जैसे काली मिर्च, जीरा, सरसों दाना और लाल मिर्च। तो इसको डाल देंगे। तो इसको हल्का सा तड़कने देंगे, इसको हल्का सा रोस्ट होगा। तो उसके बाद इसके अंदर डाल देंगे हम जो हमने प्याज काट के रखा था ना मोटे मोटे, वो डाल देंगे। अब इसको भी हल्का सा रोस्ट होने देंगे, हल्का सा इसको पिंक कर लेंगे। पिंक होने तक इसको पकाएंगे। जब तक हमारे ये प्याज पिंक कलर में हो रहे हैं, तब तक हम एक मसाला और तैयार करेंगे इसके लिए। तो अब मैंने एक छोटा सा बाउल लिया है, इसमें कुछ सूखे मसाले डालेंगे। 1/4 चम्मच मैंने डाला है इसके अंदर हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, 1.5 चम्मच मैंने इसमें नमक डाला है। आपको नमक कम लगे तो आप वो डाल सकते हैं। और इसमें डालेंगे अब हम 2 चम्मच भर के सांभर मसाला। तो ये सांभर मसाला 2 चम्मच डाला मैंने। अब इसमें डालूंगी लाल मिर्च पाउडर। तो आधा चम्मच मैंने ये देगी मिर्च डाली है। लाल मिर्च मैंने पहले डाल दी थी, ये देगी मिर्च डाली है। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा ये सूखा मसाला भी तैयार हो गया है। अब हम देख लेते हैं हमारे प्याज भी ब्राउन हुए हैं या नहीं हुए हैं। तो इसमें अब मैं डाल दूंगी करी लीव्स। मैंने 10-12 करी लीव्स लिए थे, उसको बारीक बारीक काट लिया। इसको डाल के मैं अच्छी तरह से इसको रोस्ट करूँगी। देखिए हमारे प्याज पिंकिश में आ गए हैं। अब इसमें मैं डाल दूंगी जो हमने मसाला तैयार किया था ना सूखे वाला, वो डाल दूंगी। इसको एंड तक देखते रहिएगा कि मैं इसमें क्या क्या डाल रही हूँ। एंड में भी एक चीज़ डालेंगे जिससे कि इसका टेस्ट 2 गुना हो जाएगा। तो अब हमारा मसाला डालने के बाद भी ये भुन चुके हैं और साथ में डाल देंगे हम टमाटर। इनको भी मैंने रफली चॉप कर लिया है। 2 टमाटर लिए मैंने छोटे और इनको रफली चॉप कर लिया है। तो मैं ये खिचड़ी नहीं बना रही हूँ, ना ही पुलाव बना रही हूँ। आप देखते रहिए कि मैं इसको कैसे बना रही हूँ। ये मिनटों में तैयार होने वाला लंच या डिनर की रेसिपी है। और जब रोटी सब्जी बनाने का मन ना करे, तब आप इसको बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब हमने जो चावल और दाल भिगो के रखी थी ना, वो इसमें डाल देंगे। तो इसमें डालने के बाद इसको 2 मिनट तक मैं अच्छी तरह से भूनूंगी, ताकि जो मसाले हैं दाल और चावल पे अच्छी तरह से मिक्स हो जाए। आपको दाल भी अलग बनाने की ज़रूरत नहीं है और चावल भी अलग बनाने की ज़रूरत नहीं है। नहीं तो घंटों लग जाते हैं। सांभर को अलग बनाओ, चावल को अलग बनाओ। तो मैंने एक ही कुकर में बनाया है दोनों चीज़ें।
तो अच्छी तरह से रोस्ट हो चुके हैं हमारे ये। अब इसमें मैं 4 गुना पानी डालूंगी। जितनी हमारी दाल और चावल थे दोनों को मिला के 4 गुना मैंने इसमें पानी डाल दिया है। अब लेड लगा के इसको 3 सीटी आने तक, तेज गैस पे रखेंगे इसको 3 सीटी आने तक। ये देखिए, और उसके बाद 2 मिनट में इसको धीमी आंच पे रख दूंगी। और धीमी आंच पे रखने के बाद इसकी भाप निकलने के बाद हम इसको खोल लेंगे। तो इसको मैंने खोल लिया है। अब हम चेक कर लेते हैं कि हमारी ये दाल सांभर चावल बने हैं या नहीं बने हैं। तो देखिए कितने मज़ेदार हमारे ये चावल और सांभर मिक्स हो चुके हैं। हमें मिक्स करने की भी ज़रूरत नहीं है। ये देखिए कैसे लग रहे हैं आपको, बहुत अच्छे लग रहे हैं ना। तो आप इस तरह से बना सकते हैं जब आपका रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो। तो अब मैं नींबू जितनी मैंने इमली ली थी उसको भिगो के रख दिया था, उसका पल्प निकाला है, तो वो इसके अंदर डाल देंगे। आप सांभर में इमली डालते हैं ना, तो इसी तरह से मैंने इसके अंदर इमली डाल दी। तो हमारे ये सांभर और चावल मिक्स होके मैंने इसको बनाया है। तो ये खाने में बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सा लंच डिनर तैयार होगा। आप किसी भी वक्त बना सकते हैं। चलो इसको सर्व करते हैं। ये देखिए साथ में रखे हमने सूखे आलू और सैलेड में प्याज, थोड़ा सा नमकीन भी रख देंगे साथ में जो खाने में मज़ा आ जाए। आपके पास अपलम हो तो वो भी रख सकते हैं इसके साथ। तो है ना जल्दी से बनने वाली रेसिपी। सांभर और चावल को अलग बनाने की ज़रूरत ही नहीं है। ये बनकर तैयार है आपकी सांभर चावल रेसिपी। इस पर थोड़ा सा डालेंगे देसी घी और हरे धनिए से करेंगे इसको गार्निश। कैसी लगी आपको हमारी ये वीडियो, और आपको हमारी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ये खाने में बहुत ही टेस्टी, आप इसको देसी घी और डालकर भी खा सकते हैं। तो मज़ेदार सी रेसिपी हमारी बनकर तैयार है। ये देखिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। नमस्कार।